मैं गाड़ी तेज चला के आऊंगा तो बस मेरी गाड़ी वाली वीडियो बनानी चल है। ठीक है, जल्दी आइयो। चलो वो वहाँ खड़ी है, अब गाड़ी तेज भगा के दिखाता हूँ इसको। कहाँ चला गया? इतनी दूर का लेके जा रहा है गाड़ी? अभी तेज भगाता हूँ गाड़ी। ये खड़ी ये कहाँ जा रहा है? बाय। रुकना नहीं था क्या? अपने आप घर आई हो अब। ओए, मेरे को छोड़ के चला गया। अब नहीं मिलने वाला मैं, खड़ी रह वहीं पे। यार रुक यार, नहीं चलाऊंगी अगली बार गाड़ी यार। मेरी गाड़ी को धूल में लगी थी ना। हाँ। सॉरी, चला गया। अब ये थोड़ी देर खड़ी रहेगी ना तब अकल आ जाएगी इसको। अरे यहाँ पे कोई ऑटो वाला भी नहीं दिख रहा। अब मैं कहाँ जाऊँ?